हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल भूमि लव्स किचन में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे अदरक की बर्फ़ी। यह खाने में बहुत ही टेस्टी रहती है और तथा यह सर्दी खांसी एवं हमारे पाचन तंत्र को एकदम स्वस्थ रखती है। अदरक की बर्फ़ी बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक पाव अदरक ले लेंगे। ये मैंने अदरक लिया है, इसको हम छीलकर अच्छे तरीके से धोकर रख लेंगे। अब हम क्या करेंगे, अदरक को एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें सारे अदरक को हम इसमें डाल देंगे। ये मैंने अच्छी तरीके से धो लिए थे। अब इसको छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया और इसका हम थोड़ा सा पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने ये मिक्सी के जार में इसको कर लिया। देखिए, अभी हमारा अच्छे तरीके से पिसा नहीं है, इसलिए हम इसमें 2 से 3 चम्मच करीब दूध डाल देंगे और इसको एक बार फिर अच्छे से मिक्सी में पेस्ट बना लेंगे इसका। देखिए, ये हमारा मिक्सी में अच्छी तरीके से हमारा पेस्ट बन चुका है। अब हम इसको क्या करेंगे, इस गैस पर एक कढ़ाई को रखेंगे और कढ़ाई गर्म होने तक इसमें हम 2 से 3 चम्मच घी इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अब हमारे कढ़ाई को गर्म होने देंगे और इसमें हम हमारा जो पेस्ट है अदरक का, उसको हम इसमें डाल देंगे। इस तरीके से पूरा अदरक का पेस्ट हम इसमें डाल देंगे, ये तरीके से, और इसको हम हल्के हाथों से चम्मच से चलाते जाएंगे जब तक ये कढ़ाई से छूट ना जाए, तब तक हमको इसमें चलाना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से धीरे धीरे हाथों से चलाते जाना है। जब तक ये कढ़ाई को छोड़ ना दे तब तक हमें इसको चलाते जाना है। देखिए, धीरे धीरे हाथों से ये लगे ना, इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा कढ़ाई को अदरक के पेस्ट ने छोड़ दिया है, मतलब ये अच्छे से सिक गया है। अब इसमें हम जो शक्कर है वो हम इसमें डाल देंगे। ये शक्कर मैंने करीब 1 पाव के करीब शक्कर ली है। अब इसमें हम डाल के अच्छे तरीके से इसको हम चलाएंगे। देखिए, इस तरीके से पूरी शक्कर को मिला लेंगे और मेल्ट होने तक इसको हम अच्छे से चलाते जाएंगे। फ्रेंड्स, ये हमारी सर्दी खांसी, मासिक धर्म में, हर चीज़ में एकदम हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, पेट के दर्द को कम करता है, पाचन तंत्र को अच्छा करता है। ये अदरक की मिठाई बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप इसे खाइए। देखिए फ्रेंड्स, शक्कर हमारी अच्छी तरीके से घुल चुकी है। देखिए, इसको अच्छे तरीके से साइड से जो लगा है वो हम छुटा लेंगे, इस तरीके से चलाएंगे। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा नारियल का बूरा इसमें डाल देंगे, जिससे ये काफ़ी टेस्टी लगती है और बच्चे भी इसे खा सकते हैं। ये थोड़ी सी तीखी रहती है, इसलिए इसको कुरकुरी बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा नारियल का बूरा डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट और अच्छा बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, हमें इसको तब तक चलाना है जब तक ये कढ़ाई से छोड़ ना दे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी कढ़ाई को इसने अच्छी तरीके से किया, ये हमारी कढ़ाई को एकदम छोड़ने लगी इस तरीके से। अब इसको हम एक उसमें जमा लेंगे, घी लगा के बर्तन में जमा लेंगे ट्रे में, और थोड़ा सा नारियल का बुरादा इसमें हम रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी हमारी बर्फ़ी एकदम बन के रेडी है। इस नारियल के बुरादे को थोड़ा सा हम रख लेंगे इस तरीके से, और इसको हम आधा घंटा 1 घंटा या तो आप फ्रिज में रख दीजिए जल्दी है, या तो आप इसको ऐसे ही रखे रहने दीजिए। ये अच्छी तरीके से जम के रेडी हो जाएगी फ्रेंड्स। देखिए, इस तरीके से कितने अच्छे बन के हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसको हम फ्रिज में या ठंडा होने के लिए ऐसे ही इसको रख देते हैं फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स देखिए, हमारी ये बन के एकदम तैयार हो चुकी है, जम चुकी है। अब इसको हम थोड़ी थोड़ी चाकू से छोटे छोटे पीस इसके हम बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स बनने में। फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स।
देखिए मेरी बेल आइकन को दबाइएगा, इससे आपको मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे आप इसके लड्डू बना सकते हैं या बर्फ़ी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। इसको आप बनाइए और मुझे बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। थैंक यू फ्रेंड्स।